बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू रेमेडीज़ विद इसरा। फ्रेंड्स, आज जो मैं आपके पास रेमेडी लेकर आई हूँ, इसमें हम खांसी का इलाज बताएंगे। ज़िद्दी से ज़िद्दी खांसी जिसकी वजह से आप सारी रात जागते रहें और खांसते रहते हैं, इस रेमेडी से आप बहुत आसानी से इसे दूर कर सकते हैं। ये रेमेडी नेचुरल इंग्रेडिएंट से बनाई गई है और हमेशा असर दिखाती है। इस रेमेडी से ना सिर्फ खांसी का इलाज होगा बल्कि ये आपका इम्यून सिस्टम भी स्ट्रॉन्ग करेगी। इस रेमेडी को तैयार करने के लिए जो चीज़ें चाहिए उनमें है हनी और अदरक। अदरक को मैंने क्रश कर लिया है क्योंकि अदरक का जूस चाहिए होगा, तो ये क्रश करके आप इजीली ले सकते हैं। हम इसमें हाफ टी स्पून हनी लेंगे और उसमें हम अदरक जो मैंने क्रश किया है इसके 2 से 3 ड्रॉप्स हम जूस के लेंगे। क्रश करने से इसका जूस बहुत इजीली निकल जाता है। ज़्यादा नहीं लेनी इसकी क्वांटिटी क्योंकि ये थोड़ा खुश्क है इसकी तासीर। अब इसे हमने अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है और मिक्स करने के बाद हमने ये खा लेनी है या पी लेनी है। इसका एक ये तरीका है कि जब हम इसको लें तो इसके आधे घंटे तक हम लोग पानी का इस्तेमाल बिल्कुल नहीं करें। बेहतर तरीका यही है कि हम इसे रात को सोने से पहले लें, तो ये बहुत अच्छा असर दिखाएगा। हनी जो सदियों से ही कॉमन फ्लू और कोल्ड के लिए इस्तेमाल होता है, इसमें एंटीबैक्टीरियल और एंटी फंगल प्रॉपर्टीज़ हैं और इसका टेस्ट भी बहुत अच्छा होता है। जिंजर भी हमारे इम्यून सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करता है। ये भी कॉमन कोल्ड और फ्लू के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। इसमें मौजूद एंटीबैक्टीरियल, एंटी फंगल और एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टी बहुत सी बीमारियों के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। इसे हमें अपनी डाइट में ज़रूर शामिल करना चाहिए। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को प्रेस करना ना भूलें।